से दुनिया के मुनफरिद अमेरिकन इंटरनेशनल मोटरसाइकिल एक्सपो का इनेकाद लॉस वेगस के कन्वेंशन सेंटर में किया गया, जिसमें दुनिया भर से इस सनत से वाबस्ता अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। पाकिस्तान से पहली मरतबा 7 मुख्तलिफ कंपनीज ने इस नुमाइश में स्टॉल्स लगाए, जिनको बहुत पसीर राय मिली और लोगों ने पाकिस्तानी मसनूआत में दिलचस्पी का इजहार किया। रिपोर्ट कर रहे हैं नुमाइंदा दुनिया न्यूज असमत गेल। लॉस वेगस के कन्वेंशन सेंटर में अमेरिकन इंटरनेशनल मोटरसाइकिल एक्सपो का इनेकाद किया गया, जिसमें दुनिया भर से इस सनत से वाबस्ता ब्रांड्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स और डीलर्स की कसीर तादाद ने शिरकत की। नुमाइश में मोटरसाइकिल के जदीद इंजन, स्पेयर पार्ट्स, हेलमेट और जैकेट्स ड्रेस की नुमाइश की गई। पाकिस्तान से पहली मरतबा 7 कंपनियों ने इस नुमाइश में शिरकत की। काउंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान लॉस एंजलिस आसिम अली खान से इस हवाले से अपने पैगाम में कहा कि पाकिस्तान की इस नुमाइश में शिरकत खुशाइंद है। I am to announce that 7 Pakistani companies will be making their debut appearance at the Pakistan Pavilion during the renowned AIM Expo, the largest power sports trade show in North America, for the first time. Thanks to the support and facilitation from the Trade Development Authority of Pakistan, the Consulate General of Pakistan, Los Angeles, has provided full support to these companies for their participation in the show and to showcase Pakistan's products, including sports gear, power sports equipment at the Las Vegas Convention Center from February 6 to February 8, 2024. This marks a significant milestone for Pakistani businesses in the international market, and we are excited to witness their participation and success. I would like to reiterate that Consulate General of Pakistan in Los Angeles is committed to promoting Pakistani exports in the United States and expand the market share of Pakistan in this country. I wish all the best to our companies to gain more business in the upcoming show. Thank you. अमेरिकन इंटरनेशनल मोटरसाइकिल नुमाइश में पाकिस्तानी स्टाइल तवज्जो का मरकज इन मसनूआत को आलमी मेयार की मार्केट में लाना खुश है, जिससे पाकिस्तान की बरामदात में इजाफा मुमकिन होगा, जो मुल्क की मईशत की जरूरत है। अजबत गिल, नुमाइंदा दुनिया न्यूज, लास वेगास। तहरीक मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल आयरलैंड के ज़ेर एहतमाम मिनहाज इस्लामिक सेंटर डबलिन में दुरूद इस्लाम